بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال تعالى في موضع آخر وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم هر قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی بزرگی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق مالک مدبر اور پالنہار ہیں جس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لوگوں کے لیے تکبر کے دنیاوی و اخروی نقصانات کو اپنی کتاب قرآن مجید کے اندر واضح کر دیا اور بے شمار انگنت درود اور سلام ہو اس دنیا میں آنے والے تمام انبیاء اور رسولوں پر بالخصوص میرے اور آپ کے محبوب اور پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جنہوں نے تکبر کی تباہ کاریوں کو اپنی احادیث کے اندر ذکر کر کے امت محمدیہ کو اس سے بچنے کی تلقین فرمائی
برادران اسلام، حاضرین جمعہ، اسلامی اور دینی ملی بھائیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، آج کے جمعہ کے خطبے کا موضوع تکبر کے دنیاوی اور اخروی نقصانات۔ اگر کوئی شخص تکبر کرتا ہے تو اس کی بنیاد پر اسے دنیا میں کیا نقصانات اٹھانے پڑ سکتے ہیں، اسی طرح سے اسے آخرت میں بھی کیا کیا نقصان اٹھانے پڑ سکتے ہیں، اس کی تفصیل انشاءاللہ تعالی کتاب و سنت کی روشنی میں ہم سماعت فرمائیں گے۔ محترم بھائیو، تکبر کا دنیاوی سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ شخص جو متکبر ہوتا ہے، جس کے اندر تکبر داخل ہو جاتا ہے، وہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت خاصہ سے محروم ہو جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے وہ دور ہو جاتا ہے اور وہ دنیا کے اندر ملعون ٹھہرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنتیں اس کے اوپر برستی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پھٹکار ایسے شخص پر نازل ہوتی ہے جو متکبر ہوتا ہے، جو تکبر کرتا ہے۔ ہم اور آپ بارہا ابلیس اور آدم علیہ السلام کا قصہ سنتے ہیں۔ سورہ صاد کی کچھ آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انداز سے کچھ گفتگو ذکر کی۔ اللہ نے کہا، ابلیس سے جب سجدہ کرنے کے لیے کہا تو اللہ نے کہا، یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بأيدي، اے ابلیس تجھے کس چیز نے آدم کا سجدہ کرنے سے روکا ہے جبکہ میں نے آدم کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا۔ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفت ید ہونے کا ثبوت ملتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے اس سے خود سوالیہ انداز میں پوچھا، استکبرت ام کنت من العالین، اے ابلیس تو تکبر کرتا ہے، تو گھمنڈ میں ہے، تو اپنی انا میں مست ہے، تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، ام کنت من العالین، یا خود اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہے، کس وجہ سے تجھے جو ہے سجدہ کرنے سے روک دیا، کس چیز نے تجھے سجدہ کرنے سے روک دیا؟ آگے اللہ کہتا ہے، قرآن کہتا ہے، قال انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین، ابلیس نے کہا نہیں نہیں، میں ہوں، میری انا نے مجھے روک دیا کہ میں جو ہے آگ سے بنا ہوا مٹی کو سجدہ نہیں کر سکتی، کر نہیں سکتا۔ اس کے بعد اللہ نے کہا ٹھیک ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس وہ شخص ہوتا ہے جو متکبر ہوتا ہے، اللہ کی رحمت سے دور وہ شخص ہوتا ہے جو اللہ کی جو تکبر کرتا ہے، جو گھمنڈ کرتا ہے۔ اللہ نے کہا فخرج، نکل جائے یہاں سے، تیرا کوئی کام نہیں یہاں پہ۔ جانتے ہیں تکبر کی بنیاد پر ابلیس کو جو سب سے بڑا نقصان اٹھانا پڑا وہ یہ کہ وہ اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا، کیونکہ وہ فرشتوں کے درمیان رہتا تھا، تو فرشتوں کو جو رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاصل ہوتی تھی وہ ابلیس کو بھی ملتی تھی۔ اللہ نے جب اسے کہا فخرج، نکل جائے یہاں سے، اور یاد رکھیں دوسرا بڑا نقصان یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، قیامت تک تجھ پر میری لعنتیں برسے گی۔ تو جو متکبر ہوتا ہے، جس کے اندر تکبر داخل ہو جاتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پھٹکار اور لعنت اس کے اوپر نازل ہوتی ہیں اور وہ رحمت خاصہ سے محروم ہو جاتا ہے۔ جانتے ہیں میرے بھائیو، یہ رحمت خاصہ کو معمولی مت سمجھیے، اس کے بغیر انسان جنت میں نہیں جا سکتا، اس کے بغیر انسان کامیاب نہیں ہو سکتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا، ایک مرتبہ صحابہ سے کہا، صحابہ تم لوگ اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکتے الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت تمہارے ساتھ شامل حال ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا، صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی آپ بھی جنت میں نہیں جا سکتے؟ کہا میں بھی نہیں جا سکتا جب تک کہ میرے رب کی رحمت میرے ساتھ شامل حال نہ ہو۔ اللہ اکبر، اللہ کی رحمت شامل حال نہیں تو جنت کے اندر داخلہ ممکن نہیں۔ لہذا جو شخص متکبر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی لعنتیں اس کے اوپر نازل ہوتی ہے اور وہ رحمت خاصہ سے دور کر دیا جاتا ہے۔ تکبر کا دوسرا بڑا نقصان یہ ہے، تکبر بذات خود ایک بہت بڑا گناہ ہے،
जब ये इंसान तकब्बुर करता है, घमंड करता है, अपने अना में मस्त रहता है, तो फिर उसकी बुनियाद पर बहुत सारे गुनाह जन्म लेते हैं। बहुत सारे गुनाह उसकी बुनियाद पर इंसान करता है। गोया कि तकब्बुर ये गुनाहों के रास्ते को हमवार करने का एक ज़रिया है। मिसाल के तौर पर एक इंसान मुतकब्बिर है, तकब्बुर उसके अंदर दाखिल है। अपने तकब्बुर में वो ना तो किसी से बात करता है, ना तो किसी से गुफ्तगू करता है, अपने घमंड में, अपने गुरूर में रहता है। मैं किसी को कुछ बड़ा नहीं समझता, अपने आगे किसी को कुछ नहीं समझता। जानते हैं ये कितना बड़ा गुनाह है, ये कितना बड़ा गुनाह है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिहस्ब इमरीइन मिनश्शर अन यहतकिर अखाहु अलमुस्लिम। एक आदमी के बुरे होने के लिए, एक आदमी के घटिया होने के लिए ये काफ़ी है कि वो दूसरे मुस्लिम भाई को हकीर समझे, अपने से कमतर समझे, अपने से घटिया समझे। एक इंसान के बुरे होने के लिए, एक इंसान के घटिया होने के लिए काफ़ी है। मेरे भाइयों, तकब्बुर एक बज़ात खुद एक गुनाह है, उसकी बुनियाद पर बहुत सारे गुनाह जन्म लेते हैं। उनमें से एक गुनाह ये भी होता है कि इंसान अपने से कमतर लोगों को हकीर समझने लगता है। उसकी बुनियाद पर एक बड़ा गुनाह ये भी होता है कि इंसान जब तकब्बुर उसके अंदर दाखिल होता है तो अकड़ करके चलता है, और तकब्बुर की बुनियाद पर वो इतराता है, तकब्बुर की बुनियाद पर उसके अंदर अखलाक नाम की चीज़ ख़त्म हो जाती है, बद अखलाकियाँ उसके अंदर दाखिल हो जाती हैं। जबकि अखलाक किस चीज़ का नाम है? अखलाक नाम है किसी के सामने जब आप मिले तो खंदा पेशानी के साथ मिलिए और खुशी खुशी मिले। जब इंसान मुतकब्बिर हो जाता है तो अपने आगे वो किसी को कुछ नहीं समझता, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम, वरहमतुल्लाह, ऐसे करके आगे बढ़ जाता है। जबकि अगर किसी के अंदर अखलाक हो तो सामने से खंदा पेशानी के साथ आपके साथ मिलेगा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये तरीका है, ये अखलाक है। मेरे भाइयों, जब मुतकब्बिर जब तकब्बुर करता है तो तकब्बुर की बुनियाद पर उसे दुनिया में बहुत सारे गुनाह मिलते हैं और वो बहुत सारे गुनाहों के रास्ते पर चल बसता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान हकीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 206 में कहा, वَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ, जब उससे कहा जाता है कि तुम अल्लाह से डरो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ फहसबहु जहन्नम, तो इज्जत उसे गुनाह के अंदर पकड़ लेती। यहाँ इज्जत से मुराद मुफस्सिरीन ने कहा तकब्बुर है, घमंड है, अना है, गुरूर है। उसका गुरूर, उसका घमंड, उसका तकब्बुर, उसकी अना उसे गुनाह में डुबो लेती हैं। उसके बाद फिर इंसान गुनाहों पे गुनाह करता चला जाता है। इसीलिए जब कोई आपको, मुझे, आपको, किसी को भी इस्लाह की बात करे, दीन की बात करे, शरीयत की बात करें, तो ऐसी सूरत में हम उसे बहुत अच्छे अंदाज से सुने और उसके बाद उसके ऊपर अमल करने की कोशिश करें, वरना हम भी मुतकब्बिर में शामिल हो सकते हैं। तो तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान ये है कि इंसान एक गुनाह से कई एक गुनाहों के अंदर दाखिल हो जाता है, जिसकी बुनियाद पर फिर इंसान जहन्नम का ठिकाना बन सकता है। तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान ये है कि इंसान अहले ईमान को, जो अच्छे भले लोग हैं, नमाजी है, मुत्तकी है, परहेजगार है, अल्लाह वाले हैं, उन लोगों को हकीर समझता है, उनका मजाक उड़ाता है, और साथ ही साथ अगर रसूल हैं तो रसूल का भी मजाक उड़ाता है अपने तकब्बुर की बुनियाद पर, और अगर रसूल मौजूद ना हो तो रसूल के वारिसीन, अंबिया के वारिसीन का मजाक उड़ाता है। कुरान हकीम में सूरह आराफ़ की आयत नंबर 75 और 76 में, 75-76 में अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम का किस्सा जिक्र किया। अल्लाह ने कहा, قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم। अल्लाह ताला ने कहा कि कौम सालेह, यानी सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के मुतकब्बिर सरदारों ने कहा, किन लोगों से? للذين استضعفوا, जो समाज के अंदर, माशरे के अंदर कमज़ोर समझे जाते थे, जो गरीब थे, जो हकीर समझे जाते थे, और वो मोमिन थे, ईमान लाए हुए लोग थे, उनसे जब उन्होंने कहा, أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي, क्या तुम लोग सालेह को अल्लाह का रसूल मान चुके हो, इसके ऊपर तुम्हारा यकीन हो गया है? तो उन्होंने कहा, जी हाँ, हम अल्लाह के रसूल उनको मानते हैं और साथ ही साथ उनके ऊपर ईमान भी रखते हैं और यकीन भी रखते हैं। कालू, उन्होंने कहा, इन्ना बिल्लदी आमंतु बिही काफिरून,
हमने तो अब तक सालेह को रसूल नहीं माना, ना उसको हमने उसके ऊपर यकीन किया और ना ही हमने उसके ऊपर ईमान लाए, ना ईमान लाए, तो फिर तुम लोग कौन होते हो दुनिया के अंदर, जो हकीर हो, कमज़ोर हो, माशरे समाज के तुम घटिया लोग हो, तुम क्यों ईमान ले आए जबकि हमने उसको मुस्लिम नबी और रसूल नहीं तस्लीम किया, तुम लोगों ने क्यों तस्लीम कर लिया। जानते हैं उस कौम के सरदारों का, मुतकब्बिर सरदारों का ये गुमान था कि कौम के लोग, पूरी दुनिया के लोग, पूरी कौम के लोग वो काम करें जो हम करें, और जिसके ऊपर हमारा सिक्का लग जाए, हमारी मोहर लग जाए, वो काम सही और दुरुस्त है और बाकी सारे काम गलत हैं। वो ये समझते थे कि साले सही नहीं हैं, जबकि मोमिनीन ने और साले अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों ने कहा कि हम तो साले अलैहिस्सलाम को रसूल मान चुके हैं और अल्लाह का रसूल मानने के साथ हम उनके ऊपर ईमान भी ला चुके हैं। तो लोगों ने कहा, मुतकब्बिरीन ने कहा कि तुम लोग उनका उनके ऊपर ईमान ला चुके हो। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर उनकी एक बात जिक्र की कि मुतकब्बिरीन जो लोग सरदार थे, उन लोगों ने अहले ईमान का मजाक उड़ाया और रसूल का भी मजाक उड़ाया। और जैसे कि हम आम तौर पर देखते हैं, जो तकब्बुर में डूबा हुआ होता है वो कमज़ोर लोगों को, समाज के कमतर लोगों को, गरीब लोगों को घटिया किस्म का इंसान समझ करके हकारत की निगाह से देखता है। वैसे ही वो अहले ईमान के साथ करते थे। अल्लाह ताला ने कहा कि ये लोग मुतकब्बिर है और इनका ठिकाना जहन्नम है। इसलिए तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान यह है कि इंसान अगर जब तकब्बुर करता है तो फिर वो अहले ईमान को भी कुछ नहीं समझता, अल्लाह वालों को कुछ नहीं समझता, अहले ईमान को कुछ नहीं समझता, अहले तकवा को कुछ नहीं समझता, गरचे वो मालो दौलत में, ज़मीन व जायदाद में, दुनिया के अंदर इज्जत व शर्फ में कमतर क्यों ना हो, लेकिन वो उसको अपने तकब्बुर की बुनियाद पर कुछ नहीं समझता। इसलिए मेरे भाइयों, तकब्बुर से बचना चाहिए, वरना हम भी जो है अहले ईमान की कहीं ना कहीं उनका मजाक उड़ाएंगे और उनकी तस्खीर करेंगे। तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान ये है कि जब इंसान अपने तकब्बुर में मस्त हो और उसे बारहा समझाया जाए, दलीलों के ज़रिए, कुरानी आयात के ज़रिए, मिसालों के ज़रिए, वाक़ियात को बयान करके, उसके सामने दलाइल और बराहिन को ज़िक्र करने के बाद, मुआजिज़ात को ज़िक्र करने के बाद, अगर मुतकब्बिर अपनी इस्लाह नहीं करता और अपने तकब्बुर में मस्त रहता है, तो ऐसे लोगों का हश्र क़ारून, फिरौन, हामान के साथ होने वाला है। याद रखिए, सूरह अनकबूत की आयत नंबर 38 में, 38 में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, वक़ारून व फिरऔन व हामान वलक़द जाअहुम मूसा बिलबय्यिनात। ये क़ारून, ये फिरऔन, ये हामान, जब मूसा अलैहिस्सलाम उनके सामने वाज़ह दलीलें और वाज़ह निशानियां पेश कर दी उनके सामने अल्लाह तबारक व तआला की, कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, दुनिया के अंदर सिर्फ एक ही ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत करना है, सारी चीज़ें दलीलों के ज़रिए वाज़ह कर दी। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा, वस्तकबरू फिल अर्दी वमा कानू साबिकीन। इन तमाम के बावजूद, दलीलों को के ज़रिए समझाने के बावजूद, मूसा अलैहिस्सलाम की तबलीग के बावजूद, मूसा अलैहिस्सलाम के मुआजिज़ात के बावजूद, सारी चीज़ों के जिक्र करने और वाज़े हो जाने के बावजूद, उन्होंने फस्तकबरू फिल अर्दी वमा कानू साबिकीन, इन्होंने ज़मीन के अंदर तकब्बुर किया, घमंड किया, और उसकी बुनियाद पर हम और आप जानते हैं क़ारून का हश्र किया हुआ, फिरौन का हश्र किया हुआ और हामान का हश्र किया हुआ। वो शख्स जो अपने तकब्बुर में मस्त हैं और उसी पर कायम हैं, समझाने के बावजूद अगर वो रुजू नहीं करता है, अपनी आदत से अपने तकब्बुर को नहीं छोड़ता, अपनी आदत को नहीं छोड़ता है, तो फिर उसका हश्र भी ऐसे ही लोगों के साथ होना है। फ़कुल्लन अख़ज़ना बिज़म्बिह, अल्लाह ने अगली आयत में कहा, हर एक को अल्लाह ताला ने उनके गुनाहों के बदौलत पकड़ लिया, हर एक को अल्लाह ने गुनाहों की बुनियाद पर पकड़ लिया। लिहाजा जो लोग मुतकब्बिर होते हैं, अपने तकब्बुर में मस्त रहते हैं, उन लोगों का हश्र ऐसा ही होने वाला है। इसलिए अपने आप को तकब्बुर से बचाइए। तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान यह है कि दुनिया में ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब चखाता है, उसके लिए ज़िल्लत और रुसवाई अल्लाह ताला मुकद्दर कर देता है। सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इज्जतु इज़ारी। अल्लाह ताला कहता है, हदीस कुदसी है, अल्लाह कहता है, इज्जत मेरी इज़ार है, वल किबरिया उरिदाई, और बड़ाई किबरियाई ये मेरी चादर है, फमन युनाज़िउनी,
जो मुझसे इसको छीनने की कोशिश करेगा, एक हदीस के अल्फाज में फमन नज़ानी शैयम मिनहुमा, इसमें से कुछ भी, जुमले पे गौर कीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फमन नज़ानी शैयम मिनहुमा वाहिदम मिनहुमा, एक हदीस के अंदर अगर कुछ भी छीनने की कोशिश की, चाहे वो इज्जत में से और किबरियाई में से, अल्लाह की ये दोनों चीज़ें हैं, खास है, अगर उनमें से कुछ भी छीनने की कोशिश की, एक हदीस के अंदर अल्लाह के नबी फरमाते हैं अज़बतुहु, अल्लाह कहता है मैं उसे अजाब दूंगा, अजाब चखाऊंगा दुनिया के अंदर, और एक रिवायत के मुताबिक कज़फ्तुहु औ अल्क़ैतुहु फिन्नार, उसे जहन्नम के अंदर मैं डाल दूंगा। अल्लाहु अकबर। जो शख्स मुतकब्बिर होता है, तकब्बुर में वो मस्त है, जिंदगी गुजार रहा है, ऐसे लोगों के लिए दुनिया के अंदर रुसवाई है, रुसवाई के साथ साथ अल्लाह तबारक व ताला उसे अजाब में मुब्तला करता है, और फिर आखिरत में उसके लिए जहन्नम ठिकाना है। मेरे भाइयों, इसलिए तकब्बुर से अपने आप को बचाइए। तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान यह है कि क़यामत के दिन ऐसा शख्स या ऐसे तमाम मुतकब्बिरीन के चेहरे स्याह होंगे, काले होंगे, उनके चेहरों पर खूबसूरती नहीं होंगी, सफ़ेदी नहीं होंगी, उनके ऊपर रौनक नहीं नज़र आएगी, काले होंगे। कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने फरमाया जो लोग मुतकब्बिरीन हैं, वुजूहुहुम मुस्वद्दह अलैसा फी जहन्नम मथ्वा लिल्मुतकब्बिरीन, अल्लाह ने कहा कि ये मुतकब्बिरीन लोग, इनके चेहरे क़यामत के दिन स्याह होंगे, वुजूहुहुम मुस्वद्दह, उनके चेहरे स्याह होंगे, काले होंगे, अलैसा फी जहन्नम मथ्वा लिल्मुतकब्बिरीन, अल्लाह ने कहा तो फिर इन मुतकब्बिरों का ठिकाना जहन्नम, ये काफ़ी नहीं है, ये नहीं हो सकता कि इनको जहन्नम में डाला जाए, यकीनी तौर पर मुतकब्बिरों का हश्र ये जहन्नम है, जहन्नम में ये लोग डाले जाएंगे, और क़यामत के दिन इन लोगों का सबसे बड़ा हश्र ये होगा कि ये लोग स्याह चेहरों के साथ आएंगे, काले काले चेहरे से पता चल जाएगा सब लोगों को कि दुनिया में तकब्बुर करने वाले लोग थे, मुतकब्बिरीन थे। मुतकब्बिर का एक तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान ये है मुतकब्बिरीन का कि वो लोग जहन्नम के अंदर औंधे मुंह डाल दिए जाएंगे, औंधे मुंह, उल्टे मुंह उनको जमीन जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा। सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है, लंबी रिवायत है, अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान बिन औफ, बहुत प्यारी हदीस है, अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान बिन औफ साहबी रसूल है, कहते हैं मरवा, जो सफ़ा और मरवा जिसको हम जानते हैं, उस मरवा के मकाम पर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु जलूल क़द्र सहाबी और अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्नुल आस रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, ये दोनों जलीलुल क़द्र सहाबी मरवा के मकाम पर खड़े होकर के कुछ गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, कुछ बातचीत हुई उनकी आपस में, उसके बाद थोड़ी देर में अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्नुल आस रज़ी अल्लाहु अन्हु वहाँ से रवाना हो गए, चले गए। अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्नुल आस रज़ी अल्लाहु अन्हु के चले जाने के बाद अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु वहीं खड़े खड़े रोने लगे। मेरे भाइयों, बहुत अच्छी और बहुत प्यारी और इबरतनाक ये हदीस है। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु वहीं खड़े खड़े रोने लगे। एक शख्स ने पूछा, ए अब्दुल्लाह, ए अबू अब्दुर्रहमान, आपकी कुन्नियत थी कि अबू अब्दुर्रहमान, आपको किस चीज़ ने रोने पर मजबूर कर दिया, आप क्यों रो रहे हैं, आपने ऐसी कौन सी बात सुनी, या अब्दुल्ला बिन अम्र इब्नुल आस ने आपको कैसी बात बताई कि जिसकी बुनियाद पर आप रोने लगे। कहा, अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्नुल आस रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुझे ऐसी बात बताई है कि वो इस कदर अज़ीम है कि अगर हम उस पर अमल कर लें, उससे बच जाएं, तो यकीनन हम लोग सारे के सारे जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नम से बच जाएंगे। उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मेरे सामने पेश की, हदीस ये थी, कहते हैं अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्नुल आस रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुझे हदीस बयान फरमाई, हदीस क्या थी, कहा मन काना फी कल्बिही मिसकालु हब्बतिन मिन खर्दलिन मिन किबरिन, जिस बंदे के दिल के अंदर एक राई के दाने के बराबर भी किब्र होगा, घमंड होगा, तकब्बुर होगा, कब्बहुल्लाहु लिवजहिही फिन्नार, अल्लाह ताला उसे चेहरे के बल औंधे मुंह जहन्नम के अंदर दाखिल कर देगा। अल्लाहु अकबर। ये बात सुनकर के अब्दुल्लाह इब्ने उमर रोने लगे कि ऐसी कौन सी बात है
कि जिसकी बुनियाद पर अब्दुल्लाह इब्न उमर को रोने पर मजबूर कर दिया वो सिर्फ ये थी कि जिसके दिल के बराबर, दिल में राई के दाने के बराबर भी अगर किब्र होगा, घमंड होगा, तकब्बुर होगा, अल्लाह ताला उसे औंधे मोज जहन्नम के अंदर डाल देगा, उल्टे मुंह अल्लाह ताला उसे जहन्नम के अंदर डाल देगा। मेरे भाइयों, ये मामूली जिल्लत है, ये मामूली सज़ा है। एक इंसान अगर ऐसे ही हाथ पकड़कर खींच करके उसको सज़ा के तौर पर ले जाया जाता है तो वो बचा करके अपने आप को दूर करने की कोशिश करता है। जब उस बंदे को औंधे मुंह यानी उसका पैर ऊपर, उसका मुंह नीचे, उसको खींचा जाए, उसे कितनी तकलीफ होती है, और उस बुनियाद पर उसे जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा तो फिर ये कितनी बड़ी जिल्लत और रुसवाई की बात है और कितना सख्त अजाब है। मेरे भाइयों, मामूली बात हमें समझ में आ रही है, एक राई के दाने के बराबर भी अगर मेरे और आपके दिल में या किसी भी इंसान के दिल में किब्र है तो जन्नत में नहीं जा सकते। अल्लाह अकबर। जन्नत मामूली चीज नहीं है, जन्नत में ऐसे दिल वाले कभी नहीं जा सकते जिस दिल के अंदर किब्र हो। इसलिए इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी से दूर कर दीजिए, अपने आप को बचा लीजिए। और इससे ख़तरनाक हदीस, बहुत ही अजीम उसके अंदर खबर है मेरे भाइयों, यही अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, तकब्बुर का एक बड़ा नुकसान ये भी है कि तकब्बुर की बुनियाद पर इंसान सिर्फ जहन्नम में नहीं डाला जाएगा बल्कि उसकी सबसे बदतरीन जलालत और रुसवाई होगी वहां पर भी, जहन्नम में भी बदतरीन जलालत और रुसवाई होगी। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हु, सुनन तिर्मिज़ी की सही रिवायत है, कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युहशरुल मुतकब्बिरून यौमल क़ियामति अम्थालुल ज़ुर्रि फ़ी सूरिर रिजाल। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मुतकब्बिरों का हश्र क्या होगा, अम्थालुद्दुर्रि फ़ी सूरिर रिजाल, आदमियों की शक्ल में इनको जहन्नम में डाला जाएगा। जहन्नम के अंदर ये लोग आदमियों की शक्ल में होंगे लेकिन अम्थालुद्दुर्र चींटियों के मानिंद नज़र आएंगे। अल्लाह अकबर। चींटियों के मानिंद नज़र आएंगे, इनकी शक्लें इंसानों की होगी, आदमियों की होगी। उसके बाद कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको युसाकूना इला सिजनिन युसम्मा बूलसा, उनको एक जेल की तरफ खींच करके ले जाया जाएगा। अल्लाह अकबर। मालूम यह हुआ जहन्नम में भी जेल है, कैद खाना है, सिर्फ दुनिया में नहीं है। प्यारे नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें ऐसी जेल की तरफ ले जाया जाएगा जिस जेल का नाम क्या है, बूलसा। क्या? बूलस, पुलिस के नाम वजन पे, पा वाव लाम सीन पुलिस, और उसी के वजन पर बा वाव लाम सीन बूलिस, बूलस, बूलस नामी जेल के अंदर इनको घसीट कर ले जाया जाएगा। किनको? किनको? मुतकब्बिरीन को। किनको? काफिरों को नहीं, मुशरिकों को नहीं, मुतकब्बिरीन को, तकब्बुर करने वालों को, उस बोलस नामी जहन्नम की तरफ, उस जेल की तरफ खींच करके ले जाया जाएगा। फिर अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला इनके ऊपर आग का अजाब नाजिल करेगा, और वो आग कैसी होगी मालूम है आपको, यालूहुम नारुल अन्यार, इनके ऊपर जो आग बरसाई जाएगी वो आग को खा जाएगी। अल्लाह अकबर। आग आग को खा जाएगी, यालूहुम नारुल अन्यार, इनके ऊपर आग बरसाई जाएगी और वो आग आग को खा जाएगी। अल्लाह अकबर। इतनी सख्त और खतरनाक आग इनके ऊपर बरसाई जाएगी। मुतकब्बिरों के साथ ये मामला होने वाला है, हशर होने वाला है। उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते, यस्कून मिन उसारति अहलिन नारी तीनतल खबाली, और इनको पीने के लिए जहन्नमियों के जिस्म से निकलने वाला पीप दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, बहुत ख़तरनाक सज़ा है मुतकब्बिरीन की, और उनकी बहुत जलालत और रुसवाई होने वाली है। जहन्नम में डाला जाना ये तो सबसे बड़ी रुसवाई, उससे बड़ी रुसवाई ये है कि इनको एक ख़ास मकाम पर रखा जाएगा जहाँ पर सारे जहन्नमियों का निकलने वाला पीप उनके बदन से वो आएगा और ये इनको पिलाया जाएगा। मेरे भाइयों, इसीलिए तकब्बुर से बचिए, अपने आप को तकब्बुर से दूर रखिए। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको
नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तकब्बुर जैसी बुरी खसलत से सारी उम्मत इस्लामिया को बचाए, हर किस्म की परेशानी और फितने से महफूज रखे। अल्लाह ताला जो परेशान है उनके परेशानियों को दूर फरमा, जो बीमार है अल्लाह उनकी बीमारियों में शिफाए कुल्ली नसीब फरमा, जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए अल्लाह उनको करवट करवट चैन और सुकून नसीब फरमा, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा, हमारे वालिदैन की हिफाजत फरमा, जिनके वालिदैन मौजूद हैं उनकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, उनकी सैयाआत को ख़ताओं को माफ़ फरमा, उनके दराजात को बुलंद फरमा, हमारे असातिज़ा की हिफाजत फरमा, उनके इल्म में उम्र में रोज़ी में अमल में बरकत अता फरमा, जब तक इस दुनिया में ज़िंदा रख, ईमान पर ज़िंदा रख, जब खात्मा हो खात्मा बिल खैर नसीब फरमा। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।